change watching in Swiss. So guys, आज बारिश का बहुत बढ़िया मौसम हो रहा है। मन कर रहा है राइड पे जाया जाए, बारिश में भीगा जाए, खूब मस्ती की जाए, सिटी की सैर करी जाए। चलो बिना देरी करे आप मेरे साथ राइड एंजॉय कीजिए। गलत चाबी लगा दी। हेलो गाइस, दिस इज अच्छा ये वाशिंग हुए इस बीच। सो गाइस, आज का मौसम देखिए, अल्टीमेट बादल आ रहा है, बारिश हो रही है। आज दो काम हो जाएंगे, एक तो मेरा कैमरा वाटर टेस्ट हो जाएगा एंड बाइक तो वाटर प्रूफ है ही। चलिए, आंधी आ चुकी है, तूफान आ चुका है, तो बिना देरी करते राइड शुरू करते हैं गाइस। हाँ, मजा ही आ रहा है भाई। तो गाइस, बारिश एंजॉय कीजिए विद बादशाह। नाइस कलर बुलेट। बारिश एंजॉय करना निकले। अरे ये जो मोहब्बत है ये उनका है काम, महबूब का जो अरे लेते हुए नाम, मर जाए मिट जाए हो जाए बदनाम, रहने दो छोड़ो जाने दो यार, हम ना करेंगे प्यार, रहने दो छोड़ो जाने दो यार, हम ना करेंगे प्यार। आंधी आ गई यार भाऊ। बड़े बड़े पत्थर लेके जा रहे हैं भाई साहब। आई लव बारिश। देखिए हेलमेट के कितने फायदे हैं। बारिश से बच सकते हैं, सर को बचा सकते हैं, ठीक है। विजिबिलिटी गुड रहती है, आंखों में धूल मिट्टी नहीं जाती, बहुत फायदे हैं। सर बचा रहता है फटने से, वरना फट के पता नहीं कितने हो जाते हैं। अरे सरदार जी मेरे साथ ही जाएंगे क्या? कल में बारिश हो रही है। हाँ, अल्टीमेट भाई साहब जा रही। चलिए आपको ब्रिज के ऊपर लेके चलता हूँ। नजारे लीजिए भाई साहब, कैनल फुल पड़ी है। देखिए बारिश हो रही है फुल टोन। क्या बारिश है यार, क्या मजा आ रहा है भाई। अरे बच्चे नहा रहे हैं पानी में, ठंड लग रही है। अरे भाई कोल्ड पानी फ्लैट हो चुका भाई साहब। नजारा पुल आ रहा है, हम तो भाई साथ तुम्हारे।
तेज बारिश चाहिए, तेज बारिश होगी। ये देखेगा नजारे, उस तरफ बहुत तेज है, उस तरफ भाई साहब बहुत जोर लग रही है। हाय हाय हाय, अगर आपको कुछ धुआं दिखाई दे तो सॉरी गाइस, नजारे लुटने हैं हमको। कैनल कैनल पे चलेंगे भाई, नजारे लूट के। यहाँ पे बारिश अरे यार वो मुझसे तो बात अरे वो ये देखे यहाँ तक गीला है यार, सूखा पड़ा है सारा। क्या करें अब, यूटर्न ले। यहाँ पे एक ना व्यू दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे अल्टीमेट व्यू आता है भाई। ये देखिए गाइस पानी, ओह माय गॉड, इधर देखिए पानी फुल बढ़िया भाई। बरसात हो रही है भाई पहाड़ों पे, बहुत जबरदस्त, ऑसम। चलिए दोबारा लेते हैं बारिश के नज़ारे। हाँ, इधर तो व्यू ही हो रहा होता है यार। कैनल के साथ साथ चलेंगे तो पेड़ पौधे बहुत हैं। बड़े दिनों का शौक था भाई, बाइक को बारिश में लेके जाना है, जो मर्जी हो जाए। तमन्ना पूरी हो गई हमारी। अरे थैंक यू गॉड, थैंक यू सो मच। Shivas, we go in the right way. Yeah baby, right way baby। यार भगाने का मन तो नहीं कर रहा बारिश में, हवा बहुत तेज है। ऐसे धकेलते हैं बाइक को, ऐसे लग रहा है टायर नीचे से ऐसे निकल जाएंगे, इसलिए यार थोड़ा डर लग रहा है। यार भाई हवा बहुत तेज है, हवा टायरों को ऐसे धकेलती है, ऐसा लग रहा है टायर उड़ ही जाएंगे नीचे से, भगाने से डर लग रहा है यार। चलिए हम सिटी में चलते हैं, एंटर करते हैं, देखते हैं बारिश में नज़ारे ले रहे होंगे लोग, हम भी लेते हैं। चलिए